तीन ऐसी कार ब्रांड जो इंडिया में सेलिंग के मामले में टॉप पर है। नंबर 3 पर टाटा मोटर्स। भाई इनकी कारें वैल्यू फॉर मनी होती हैं। इनका सेफ्टी स्कोर स्टैंडर्ड होता है। इन कारों का इनोवेशन और डेवलपमेंट लोगों को काफी पसंद आता है। नंबर 2 पर है होंडई। इनकी कारें डिजाइन और बेहतरीन फीचर्स के लिए जानी जाती हैं, चाहे वो होंडई वरना हो या वेन्यू। नंबर 1 पर आने से पहले थार लवर हो तो जल्दी से लाइक करो, कमेंट में लिखो जय श्री राम। नंबर 1 पर है मारुति। इन कारों का इतना बिकना इस बात का सबूत है कि अफोर्डेबल प्राइस में आती हैं, माइलेज अच्छा देती हैं और रिलायबल भी हैं।